जदि आपण KTM Duke 160 टा किनिबा पई चाहुचंती देखंतु KTM माने फीचर एथरे बोबालिया पाइबे। फ्रंट प्रोफाइल देखियो जदि फुल्ली LED सेटअप सहित आपण पाउचंती LED हेडलैम्प सहित टर्न इंडिकेटर विथ हैजार्ड फैसिलिटी सहित ब्लैक कलर USD सस्पेंशन। इंजन सबुठु पावरफुल इंजन पाउचंती 160 सेगमेंट रे 164 सीसी रा सिंगल सिलिंडर इंजन पाइले जोड़ा लिक्विड कूल्ड इंजन मैक्सिमम पावर 19 bhp रे पाउचंती मैक्सिमम टॉर्क 16 न्यूटन मीटर रे पाइले 174 mm रा ग्राउंड क्लियरेंस सिंगल साइड स्टैंड डुअल चैनल ABS सहित पाइले 320 mm रे पाउचंती टू पिस्टन कैलिपर सहित 110 70 17 इंच रा ट्यूबलेस टायर। सीट देखिबे जदी स्प्लिट सीट आपण पाउचंती 815 mm रे सीट हाइट 146 kg रा कर्वेट पाइले E20 सपोर्टेड 10.1 लीटर फ्यूल टैंक पाइले फुल्ली डिजिटल TFT मीटर कंसोल आपण पाउचंती 5 इंच रे पाउचंती सबु एडवांस फीचर एथिरे आपण देखिया पाइबे कॉल अलर्ट मिस कॉल अलर्ट तर ABS मोड सबु जिनिस आपण चेक आउट कर पाइबे। बटन क्वालिटी भी बहुत ही प्रीमियम पाउचंती हैजार्ड फैसिलिटी असिस्टेंट स्लीपर क्लच ओनली आपण एथिरे पावर स्टार्ट पाइले किक स्टार्ट वाला फैसिलिटी आपण देखिबो पई पाइबे नाही। रियर प्रोफाइल जदि देखिबे फुल्ली LED सेटअप सहित आपण पाउचंते टर्न इंडिकेटर भी आपण को LED रे पाइले टायर हगर सहित जाली टाइप रो साड़ी गार्ड। रियर रे भी आपण को ABS सहित आपण पाउचंते स्विचेबल ABS पाइबे आपण जदि चाहिबे पछ वाला ABS को आपण बंद भी करि पारिबे। 230 mm रो टू पिस्टन कैलिपर सहित पाउचंते MRF सहित टायर पाइले 140 आपण को 17 इंच रेडियल 17 इंच रो ट्यूबलेस टायर। अंडरवेली एग्जॉस्ट आपण एठी देखिया पाइबे। चलंतु गाडरो एग्जॉस्ट साउंड टिके म आपन को सुनै दउ।